ये कैसे सो रहा है, हाथ हिल रहा है तेरा। बिल्ली रूम बना ली हो नहीं तुम लोग, छो छो कर। एक बिल्ली ऐसे छोटा है, एक बिल्ली देखो, बिल्ली कैसे छोले, बिल्ली कैसे छोले हैं, ये बिल्ली कैसे छोले। अच्छा छोने का इनका पोजीशन देखो। और इधर इनके ये 4 बच्चे और ये बिल्लो रानी, बिल्लो रानी, बिल्लो रानी। बिल्लू के 4 बच्चे आ गए, सुंदर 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 बच्चे। वही तो गुल्लू जैसे बाबू जैसे बच्चे हैं भाई, बुल्लुआ जैसे बच्चे हैं। मम्मी अलग है पापा अलग हैं, मम्मी अलग है पापा अलग है नहीं।